90 mm का एनाकोंडा 3 कोर वायर है ये। वेट करेंगे इसका, रिकवरी निकालेंगे, एवरेज निकालेंगे क्या होगा। ये लगभग 290 ग्राम मतलब 3 किलो के आसपास का इसका वेट है। और इसकी रिकवरी देखेंगे क्या इसके अंदर आती है। निकले इसके अंदर से, इसके मैं रिकवरी निकालेंगे। माइक लगा रखा है उन्होंने। 20 ग्राम निकला है 400 ग्राम में से।